अरे बाप रे, बहुत मारा रे, बहुत मारा। तो गाइस मैं पूरे मोहल्ले से पिछड़ के इस लड़की, सॉरी गाइस बोलने में मिस्टेक हो गई, इस लकड़ी को उठा के ले आ गया हूँ। और गाइस मजाक कर रहा था, दिल पे मत ले लेना। देखिए गाइस ये लकड़ी है ना, इस टाइप से। ये देखिए मैं यहाँ से मार्किंग कर लिया हूँ मार्कर से, यहाँ से हमें काटना है। तो गाइस मैं जादूगर तो हो नहीं कि इसे उंगली से ही काट दूंगा। तो गाइस मैं इसे हैक्सो से काटता हूँ। तो गाइस काटने के बाद मिलते हैं। और गाइस वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं इसे स्पीड में कर रहा हूँ। सो गाइस ये देखिए यहाँ पर मैंने 24 वोल्ट 2 बैटरीज यहाँ पर इसके अंदर लगाए हैं और यहाँ पर वायरिंग कनेक्शन कर दिया है। और मैंने स्विच नहीं डाला है क्योंकि मैं सिर्फ आपको लगा के दिखाने वाला हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये वायर चिपकाते ही 24 वोल्ट उस मोटर को मिल जाएंगे और हमारी मोटर स्टार्ट हो जाएगी। और गाइस ये देखिए मैंने सिर्फ सिंपली यहाँ से वायर लगाए और बैटरी पे कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर। और गाइस ये देखिए यहाँ पर, और गाइस मैं कौन सी भी चीज़ फेक नहीं बनाता और फुली टेस्टिंग दिखाता हूँ। आप गाइस देख सकते हो मैं इसे किसी भी जगह पर चला रहा हूँ फिर भी ये चल रहा है। और गाइस आपको तो पता है लॉन कितना प्लेन होता है, पर ये प्लेन नहीं है गाइस, आड़ा टेढ़ा मेढ़ा कैसा भी है, इसलिए यहाँ पर ये अच्छा नहीं काट पाएगा। ये सिर्फ लॉन के लिए बना है गाइस। और गाइस ये देखिए यहाँ पर कितना अच्छा इसका टकला कर दिया पूरा लॉन की तरह। और गाइस क्या हुआ कि ये कैमरा मैन ने वीडियो ही ऑन नहीं किया था, इसलिए मैं निकाल नहीं पाया। तो गाइस चलिए मैं इसे फिर से स्टार्ट करता हूँ।
तो गाइस अब मैं इसे स्टार्ट करने जा रहा हूँ। और गाइस आपने देखा कितना अच्छा टकला हो गया है। तो गाइस चलिए और थोड़ी और टेस्टिंग कर लेते हैं। तो गाइस चलिए चलते हैं। तो गाइस देखिए यहाँ पर इसका भी टकला कर देते हैं। और गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर थोड़ी भी जगह प्लेन नहीं है, फिर भी ये काट रहा है। चलिए गाइस हम वहाँ का काटते हैं। अरे गाइस यहाँ तो खड्डा है, मतलब गड्ढा है, मैं गलती से मिस्टेक कर देता हूँ। तो चलिए गाइस यहीं से ही काटते हैं हम। गाइस देखिए कितना अच्छा काट रहा है। गाइस ये देखिए कितना अच्छा टाकला कर रहा है। चलिए गाइस फिर से करते हैं। गाइस इसके मन में आए ना तो ये जमीन को भी चीर देगा। ये देखिए गाइस कितना अच्छा कर रहा है। चलिए हम यहाँ से देखते हैं। गाइस ये लॉन में बहुत अच्छा वर्क करेगा, यहाँ पर नहीं कर रहा है। और गाइस ये डिजाइन इस टाइप से भी कर सकते हो और इस टाइप से भी कर सकते हो। चलिए गाइस मैं फिर से कर देता हूँ। तो गाइस आपने देखा कितना अच्छा टकला कर रहा है। गाइस जैसा लॉन में चाहिए सिर्फ बिल्कुल वैसा ही वैसा, सिर्फ ऐसा बिल्कुल प्लेन काट रहा है। गाइस आपने देखा सारी जगह पर मैंने काट के दिखाए। और गाइस लॉन में तो इतना मजा आएगा ना काटने के लिए, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये साइड को दिखा रहे, यहाँ पर कितना आड़ा टेढ़ा यहाँ से ट्रैक्टर गए हुए हैं। तो गाइस आज का वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ये लॉन कटर भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास वाला बेल आइकन दबाइए, क्योंकि उससे क्या होगा कि आपको मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। और गाइज मेरा वीडियो कंप्लीट देखने के लिए थैंक्स। और गाइज आज के लिए ये इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। बाय एवरीबॉडी।